guys, this is Sam. Welcome to my channel. I'm playing Starfield. So in the last video, we were trying to build our ship. I guess maybe I will be successful in this one. Let's see. I still haven't found a way to get my previous ship. Freeze, man. Okay, so I have this engines. So radiate reactor. I think I can place some things. Here, okay, so to add G shield protector, I have shield protector, right? But which one is the shield protector? G3 tanks. Oh, I don't have shield protector, so I have 5 warnings. You can see. Let's get a shield protector first. Let's go with not the highest one, but like medium one, because I have like how much? 44,000. I have to use that wisely. Let's get this 6,901. Or to go up. I can place it here. This is good place for shield protector. Now I can see only one error here. Press C to check. You can see ship has unattached modules. Missing weapons. Missing use mass or add engines. Okay, engine is missing and weapons are missing. Unattached modules. What is unattached here, man? I don't see anything unattached. Oh, this one only. Where do I place this one? Maybe. Is not the right place for this one. Oh yes, now it is placed. It's not placed. Go up. It will be green when it's the right place. Green. Thank you.
Instead of having mastered this thing. Now it's set. I have one shield protector. I have four warnings now. Let's press C. So engine is the next one. Let's add an engine. We have reactor. We have. We don't need. We have grab drive. We have landing gear. We have HE3 tanks. Engine. Now engine. I won't say that get a great engine, because if you take a great engine and your other parts don't mismatch or other parts don't match, then it's going to be a hard one. So check there and check on your left side, left screen on the top left. You can see the engine bar rising up when you are selecting good engines, but also see that if it is, if it works or if it increases the overall capacity of your I think jump range goes by, you can see on the right, you can see on the down bar, hull capacity plus 5 shield, 390 card, cargo 1090, max crew 2, jump range mobility plus 34, jump range decreases by 1 light year, I think, or one LY. I can only think of light year. Top speed is 150, mass gets 100 plus, that is 603 maybe. So it's the lowest one, 3000 only, 3300. If I take ammo engine, it only increases 2 bars, and with this one it increases 3 bars. So we'll take this one. Wait. Oh, we already have Harris. Why is it showing 2 errors now? Weapon. ऐसा बोलना था ना, इंजन तो है ही. वेपन देखना है भाई. सो आई विल टेक एटलीस्ट दिस वन ऑटो कैनन. Where did it go? Oh no. Cannot go like that. Let's go down. Let's get the angle right here. Where it is? साला उतना दूर कैसे चला गया वो?
बार बार कहाँ चला जाता है भाई ये तो। देखो इंजन दिख भी नहीं, सॉरी कैनन दिख भी नहीं रहा है। अबे कहाँ चला गया? सही से देखने के लिए मेरे को साइड व्यू से देखना पड़ेगा ना, ये तो हवा में लटक रहा है। ऑटो कैनन लगा लेता हूँ है ना, यही वाला और एक लगा लेता हूँ 7000 वाला। इससे कुछ बढ़ता तो है नहीं, शिप हैज वेपन्स दैट मस्ट बी असाइंड टू ए ग्रुप। अब ये कैसा एरर है भाई? असाइंड टू ए ग्रुप, ये तो मेरे को समझ नहीं आया। अच्छा ठीक है, स्पार्क्स सरप्राइज़र चल है। नहीं ये तो फेस नहीं हो रहा है ना, ना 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 ये फेस नहीं हो रहा है। शील्ड है, रिएक्टर है,
फ्यूसलाज, हाफ स्पाइन, क्रॉस ब्रेस, क्या होता है ये? फ्यूसलाज सेपरेट लिखा है, इंटीरियर कॉन्फ़िगरेशन, ग्रैब ड्राइव है, लैंडिंग गियर भी है, एसी टैंक है, इंजन भी लगा दिया है मैंने, इंजन लगा हुआ था पहले से ही। आर्मस्ट्रांग कॉकपिट, ग्रीन होता है, अगर होना होता है तो ग्रीन होता है, रेड का मतलब होगा नहीं ना, ये कहीं पे नहीं बैठ रहा, इसको डिलीट करते हैं। अच्छा, एक एरर के साथ भी आप फाइनलाइज नहीं कर पाओगे, देख रहे हो? फ्लाइट चेक में दिखा रहा है अनअसाइंड वेपन, ये कहाँ पे है भाई अनअसाइंड वेपन? तो लैंडिंग गियर है, ऑप्टिक आर्मर, यहाँ भी एक वेपन बैठेगा क्या? ठीक है, ऐड करता हूँ वेपन और एक साइन वेपन के लिए मैं क्या करूं भाई? मिसाइल लॉन्चर लगा दूं क्या सामने? ये भी नहीं लग रहा भाई, सामने अगर कुछ अलग ही बैठेगा जो मेरे को नहीं मिल रहा है यार। इलेक्ट्रॉन बीम, ऐसे चेंज होता है, ओके
तो नहीं आ रहा ना। दो एरर आ गया फिर से। अरे इससे भी कुछ चेंज नहीं हुआ। वेपन में ही आ गया फिर से। अनअसाइंड वेपन का कुछ आ रहा था एरर भाई। क्या एरर है ये? अनअसाइंड वेपन कहाँ है भाई मेरे पास? स्पेसशिप डॉकर्स अलाउ टू डॉक विद ऑन बोर्ड अनदर वेसल और स्पेस स्टेशन। लैंडिंग बे। आप लोगों को ये वेपन दिख रहा है क्या? मतलब इन दोनों को, इन दोनों के अलावा मेरे को तो नहीं दिख रहा भाई। कहाँ से पता नहीं। एक एरर भी रहेगा ना तो वो नहीं करने देगा। देख रहे हो शिप बिल्डर बंद ही, शिप बिल्डर आपका काम ही नहीं करेगा। ये तो मतलब हद हो गया यार ये अनअसाइंड वेपन का एरर। शील्ड जनरेटर तो चाहिए, लगता है आप पे कुछ और ही बैठेगा। रिएक्टर, कार्गो हॉल, ग्रैब ड्राइव, जी टैंक, इंजन, डॉकर पोर्ट, कॉकपिट, कार्गो होल्ड। इससे वेपन नहीं आ गया। इसके ऊपर ये क्या लग गया भाई? स्ट्रक्चर कंपोनेंट्स आर लार्जली ये होपटेक कैप बी कैप ए। दोनों को डिलीट करो। समझ से बाहर है भाई। मैंने एक वेपन का भी कोशिश किया लगाने का यहाँ पे, लेकिन नहीं। अभी इसके लिए चार एरर हो गया। कॉकपिट मैंने ऊपर डाल लिया है। कैसे कैसे गलती हो सकती है भाई? कार्गो होल्ड का तो जगह ही नहीं मिला मेरे को।
के लिए, वेपन के लिए है ही नहीं है, नहीं तो वेपन सेट हो जाता है इसमें आराम से। अगर तुझे एक सेकेंड, इसको यहाँ कर देता हूँ, हटाता हूँ, इसको यहाँ करता हूँ। गड़बड़ कर रहा हूँ मैं, कार को होल्ड, कुछ अनअसाइंड वेपन दिखा रहा है मेरा, लेकिन मेरे को अनअसाइंड वेपन ही नहीं मिल रहा है। ब्रिज को हटा दो तो ये कह रहा है, इसको यहाँ बैठा देता हूँ और एक अच्छा वाला के लिए आपको बता दूँ, ये नीचे जा रहा है, ये नहीं चलेगा। सात हजार वाला पल्स लेजर, नहीं यार पल्स लेजर भी नहीं चलेगा यहाँ पे। किरा रहा है आना साइंड वेपन का पत्ता नहीं, क्यों बीच में रखता हूँ इसको, पीछे लाता हूँ। मैंने कुछ होल्डर लगाया था ना, होराइजन वेपन माउंट, ये अच्छा, ये बेकार हो गया। इतना बड़ा रेडिएटर, चलो ठीक है, बीच में नहीं लग रहा है, सामने भी नहीं लग रहा है, यहाँ भी नहीं लग रहा है। साला वही वन एरर। लाइट चेक में वही, शिप इज मिसिंग ए कॉकपिट, कॉकपिट ऊपर डाल सकता हूँ,
रेडियल घटाता हूँ। अरे कॉकपिट तो वही था। पहले वो गन का तो प्लेस कर लेते हैं, ऐसे नहीं प्लेस होगा वो। बहुत टाइम बर्बाद कर दिया यार इस सब के चक्कर में। मैंने कुछ तो लगाया था यहाँ पे, जिससे कि मतलब कॉकपिट, यही कॉकपिट लगाया था मैंने शायद यहाँ पे। हाँ अभी फोर वार्निंग्स आ रहा है, देखो इसको इधर लगा सकता हूँ, पीछे नहीं लगा सकता। फिर शील्ड जनरेटर को पीछे लाता हूँ। अभी चार वार्निंग क्या है, इंजन चेंज करना है, वेपन लगाना है। ठीक है ये वार्निंग्स है, तुम अभी कर सकते हो। ये देखो स्किप में जाऊँगा, एक्सेप्ट करूँगा तो जो जो चीज़ मैंने लगाया है वो सब लगा लो सकता हूँ। एक काम करता हूँ, मैं लगा लेता हूँ। ठीक है अभी शिप हम लोग का ऐसे दिखता है। अभी अपन को वेपन्स लगाने हैं, तो वेपन्स लगाने के लिए पहले मैं, मेरे पास 39,000 है, तो अपग्रेड शिप में जाऊँगा। तो यहाँ पर ये सभी आ रहा है, देखो इंजन का अपग्रेड का आ ही नहीं रहा है। तो तुम्हें काम करो, इंजन पे सिलेक्ट करो। देखो इंजन सिलेक्ट ही नहीं हो रहा क्योंकि ये वाला शायद इंजन बेकार क्वालिटी का है। जो भी तो शिप बिल्डर में क्लिक करो, फिर जाके ऐड पे दबाओ। ऐड कभी कभी नहीं आता है उसको, ये ऑटो कैनन को मैं इसके ऊपर लगाता हूँ। एक अच्छा, एक ऑटो कैनन लगाता हूँ। कौन सा ऑटो कैनन लगाया मैंने यहाँ पर, डांगन PBRF। अच्छा ये कीमती वाला लगाया मैंने। दूसरा डांगन वाला लगाऊंगा यहाँ पे। तो भाई एक एरर है, एक एरर मेरे को जो लग रहा है, साइंड इन ए ग्रुप। दंगल वाला क्या और भी लगता है क्या इधर? Thank you.
एक काम करो जरा, 2 आवर आ जाता है बहन के टके। पल्स लेजर मिसाइल लॉन्चर अगर लगाने चाहूँ मैं यहाँ पे तो भी नहीं लगा सकता, नहीं लगा सकता भाई। यहाँ पे जो एरर आ रहा है ना, ये एरर इन दोनों के वजह से आ रहा है। ये दोनों मैं हटा दूंगा। देखो वार्निंग पे आ गया। अभी वार्निंग पे मेरे को इंजन तो चेंज करना पड़ेगा अभी इसके लिए। ये है ना, नहीं इंजन शायद ये है, तो इंजन पहले देख लेते हैं है ना। रिएक्टर, कार्गो हॉल, ग्रैब ड्राइव, लैंडिंग गियर, नीचे टैंक, इंजन। अभी इंजन ये वाला, और एक वाइट डॉर्फ इंजन ही ना था, कौन सा था, वाइट डॉर्फ 1020, 1020 वाला लिया मैंने, 2000 वाला नहीं लिया। दोनों को रखो, इसको डिलीट करो, इसको प्लेस करो, इसको डिलीट। ये प्लेस नहीं हुआ है, कैसे पता चला, ऐसे पता चला। ये प्लेस होगा ही नहीं इधर, इसके लिए कुछ डिफरेंट टाइप का लगेगा, इंजन नहीं होगा इससे। सब कुछ देखना पड़ता है भाई, सब कुछ। अभी एरिस D10 लगा हुआ था, देखो ये दिखता कैसा है, ये दिखता है ऐसे, ठीक है। अभी ऐसे टाइप का इंजन, ये अमन वाले शायद शायद हाँ लग जाएगा। एक ही इंजन से काम चल गया कि दूसरा भी लगेगा, एक और एक बार देखता हूँ। अमन कौन सा था, ये अमन वन था ना, तो अमन वन ही दूसरा देता हूँ। ये नीचे लगेगा, अरे नीचे लगेगा, तो हो गया। अभी 4 वार्निंग जो है, मैं एक बार दिखा दूँ आप लोगों को। वेपन नहीं लगा हुआ है, और इम्प्रूव द इंजन बोल रहा है मोबिलिटी के लिए। तो एक बार और मैं दिखाता हूँ कि इंजन तो, ये वाइट ड्वार्फ इंजन भी अच्छा ही है। इसको मैं बाहर रखता हूँ थोड़ा देर के लिए, अगर रखता हूँ, और इसको हटाता हूँ, इसको लगाने का कोशिश, इसको ऐसे नहीं लगेगा, इसको लगाने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, लग तो गया इंजन। अभी 2 एरर भी आ गया। अभी देखो एरर देखो, मोबाइल मॉड्यूल बिलो लैंडिंग बे। अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं, मॉड्यूल लैंडिंग बे के ऊपर दिखा रहे, तो ऊपर लगा देते हैं, ठीक है। अभी देखो एक और एरर है। अभी एक एरर क्या है, मॉड्यूल्स दैट एक्सीड रिएक्टर क्लास। अभी तुमको अच्छा रिएक्टर लगाना पड़ेगा। फिर से चलते हैं रिएक्टर पे, तो शिप का रिएक्टर कहाँ गया, रिएक्टर ये हो गया, टोरॉइडल रिएक्टर, ठीक है। अभी इसके लिए मेरे को इंजन हटाना पड़ेगा क्योंकि मुझे दिख नहीं रहा अंदर। अबे बाहर आ थोड़ा सा। ये हो गया रिएक्टर, ठीक है। अभी रिएक्टर देखने के लिए जाओ रिएक्टर पे। रिएक्टर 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 रिएक्टर। अभी मैं ये टोरॉइडल रिएक्टर 7000 वाला लेता हूँ, ठीक है। इसको रखता हूँ, इस रिएक्टर को बाहर निकालता हूँ, इसको यहाँ प्लेस कर देता हूँ। अभी घुसना है, हुआ। अभी इंजन को ऊपर लगा देता हूँ। इंजन ऊपर ही लगा, नीचे लगा, हाँ अभी ठीक है। अभी 2 एरर आ रहा है, देखो
एक एरर आ रहा है, एक एरर आ रहा है। शिप कॉन्टेक्ट मॉडल एलेक्सिट रिएक्ट। अबे रिएक्टर तो अच्छा वाला रिएक्टर लगा है भाई, क्या बात कर रहा है, 7000 का रिएक्टर है। ओ देखो इस रिएक्टर के लिए ये इंजन ठीक नहीं है भाई। शिप बिल्डिंग बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, तुमको लग रहा है ना बहुत इजी है, करके देखो फिर पता चलेगा। अभी ये रिएक्टर इंजन का पावर बढ़ा है, ऐसे रिएक्टर नहीं है। 17000 वाला रिएक्टर भी है। देखो मैं बताता हूँ इसको, अगर मैं चेंज कर दूँ इससे फिर भी इंजन का देखो प्रॉब्लम हो रहा है, हुआ ना। सिर्फ वो एक ही था उससे इस इंजन को प्रॉब्लम नहीं हो रहा था। और वो था 1700 का रिएक्टर, लेकिन 1700 का रिएक्टर लगाऊंगा तो मेरा फिर 4000 वाला देखता हूँ। अरे जाना, अबे यार फिर से इंजन का प्रॉब्लम दे रहा है। अरे यार अगर मैं ये लगाता हूँ तो ये इंजन ख़राब है, तो दोनों तरफ से मेरा इंजन ही चेंज करना पड़ रहा है ना। ये तो लग ही नहीं रहा है, देखो अंदर ही चला जा रहा है। तो तब तो ये गया, हम 3 इंजन अगर लूंगा के लिए भी इंजन का डिफिकल्टी है। 4 इंजन का 2 घाट कम गया, देख रहे हो। लेकिन अभी 44 मिनट्स हो गया शिप बिल्डिंग में, तो मैं काम करता हूँ, मैं 4 वार्निंग्स को उंगली दिखाता हूँ। वेपन्स दिखा भाई, गन ऑटो कैनन, लुक एक लगाऊंगा तो इसमें एरर आ जाएगा। इसमें ऐसे नहीं लगा सकता, ब्रिज ही चेंज करना पड़ेगा, ओवरसीयर ब्रिज। अगर मैं वेपन, एक सेकेंड, ओवरसीयर ब्रिज देखता हूँ।
कॉकपिट अगर मैं इसको हटा के इसको डालू तो अभी दो एरर आ रहा है, कैनॉट रीच कॉकपिट फ्रॉम लैंडिंग बे, डॉकर मॉड्यूल्स नीड टू हैव एन इंटीरियर कनेक्शन टू द कॉकपिट। तो ये वाला गया, फिर से ढूंढो आर्मस्ट्रॉन्ग 10 वाला भी सेम ही है, दो एरर फिर से वही सेम, ये भी गया। तो भाई एक ही तो लग रहा है ना यहाँ पे, 10 10 20 20 ई, बस इसका ही डिज़ाइन थोड़ा अलग है। वार्निंग्स इसलिए आ रहे हैं क्योंकि वेपन्स नहीं है ना। सबसे कीमती वाला ये सप्रेसर है, एक में लगाऊंगा तो दो एरर आ जाएगा भाई। एक में लगाऊंगा तो दो एरर आ जाएगा। इधर आराम से बैठ जा रहा है भाई, वेपन बाद में लगाऊंगा, अभी लगभग जितना हुआ है उतना करते हैं। इंजन की वजह से वार्निंग के वजह से भी कर रहा हूँ मैं, एक्सेप्ट करता हूँ भाई, यहाँ से निकलता हूँ। थोड़ा कुछ तो करने दो यार, एक मिशन नहीं हो पाया, काम करता हूँ मैं, कहीं और जाता हूँ मिशन करने, जहाँ पे ये वाला मिशन है क्या, डिस्ट्रॉय द आउटलशिप्स, बाद में करेंगे। के बीच में मैं वो डाल सकता हूँ, ये स्टोरेज फ्राइट का देख रहे हो, स्टार फ्राइट लॉजिस्टिक्स, इसका शिप बिल्डिंग ही अलग क्वालिटी का है भाई, इसके लिए बहुत पैसे चाहिए। हम लोग बैटरी चोरी करने आए, देखते हैं कैसे करते हैं। ओ, यहाँ पे देख रहे हो भाई, एक से बढ़कर एक भाई, पैसा ही पैसा रहता तो भाई, ये मैं सारे खरीद लेता अभी स्पेसशिप। ये देख के तो मेरे मुंह से पानी टपक रहा है भाई, साला किसने बनाया होगा ये। तो आप भी धीरे धीरे सीख जाओगे, मैं भी सीख रहा हूँ, मेरे साथ ही सीख जाओगे शिप बिल्डिंग। अपन छोटा मोटा शिप बिल्ड नहीं करता ना भाई लोग, ये वास्को है साला पीछा करता रहता है। इसलिए वो रेड कलर का मार्क रहता है उसके साथ,
कॉन्ट्रावेंस स्टफ में हमेशा। ये कितना दूर है यार बैटरी का, ज्यादा ही हो गया। निकल है यहाँ पे, पहले मैं ये यूज़ नहीं कर पाऊँगा क्योंकि और कर भी सकता हूँ, करके देखता हूँ। मेरे को लगता है ये होगा क्योंकि दूसरा वाला जो है, दूसरा वाला ये मिस मिलेगा तो ये वाला होगा। भाई ऐसे नहीं हुआ, 4 डिजिपिक्स लगे इसके लिए। यहाँ से निकलो, कोई देख लेगा फिर से साला कुछ झमेला हो जाएगा। बार बार मैं दोबारा अंदर जाने की वजह से ही फंसा हूँ, पिछला बार भी वही हुआ था। शिप पे पहुंचने तक तो कुछ नहीं बता सकते। जब एक शिप निकलता है भाई क्या लगता है, मैंने बहुत सारे क्रेडिट्स चुराए हैं भाई पहले भी अभी भी, ये पता नहीं क्या चीज़ का मैं सीड ले रहा हूँ, क्या पता कब काम आ गया है ना। अभी देखो 54 मिनट हो गया है ना, अभी तक हम लोगों ने क्या सीखा, शिप कैसे बिल्ड होता है। और पिछला वीडियो का भी शायद आधा घंटा में चला गया होगा शिप बिल्डिंग समझने के लिए कि भाई कौन सा आपको हर पार्ट्स का थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए कि ये पार्ट यहाँ पर बैठ रहा है मतलब ठीक है, नहीं बैठ रहा है मतलब कुछ और पार्ट लगाना होगा तो ढूंढ के उसको लगाना। भाई छोटी मोटी बात थोड़ी है भाई, कितना फिक एरर एंड ट्रायल कर करके मैंने वार्निंग तक लाया। अगर आपका वो एरर रहता है तो आप कहीं से भी उसको एग्जिट नहीं कर पाओगे। एटलीस्ट मेरे शिप में अभी इंजन है, रिएक्टर है, कार्गो बे है, फिर ऊपर वो क्या बोलते हैं कॉकपिट वाला है, इतना कुछ तो है। वही बस गन्स लगाना बाकी है, गन्स लगाने में 2 एरर आ रहा है तो वो मुझे एक बार चेक करना पड़ेगा फिर से। अच्छा ऐसे रोबर भी मिलते हैं क्या, ऐसे रोबर अपने गाड़ी में मतलब गाड़ी में शिप में लगा सकता हूँ क्या। हम लोग का शिप भी कुछ मतलब उतना ये नहीं है, पीछे वाला लैंडिंग गियर मैंने चेंज किया ना पहले से खाई है, मेरे को याद भी नहीं है। तो भाई तू करी मत कुछ, तू तो करी मत कुछ। बैटरी चोरी हो गया, बैठते हैं यहाँ से निकलते हैं, लेकिन उससे पहले मैं एक बार मिशन चेक कर लेता हूँ। डिलीवर अल्ट्रा बैटरीज टू द की, अरे भाई की में जाना है। So what do you think?
शिप अपना उतना स्टेबल नहीं है जितना मैं चाहता था, तो फिर से मेरे को शिप बिल्डिंग तो करना पड़ेगा। अरे भाई कहाँ है कि यहाँ पे तो नहीं है, हाँ इसमें है। सीखने का होता है तब बोरिंग हो जाता है, करने का टाइम होता है तब तो भाई कर देते हैं। स्पीड का मजा भाई, डॉग हटा, मैंने दो कैप्टन को मारा भी है, मतलब तीन कैप्टन का मैंने जॉब लिया था उसमें से दो कैप्टन को मारा है, तीसरा कैप्टन को मारने जाऊंगा उससे पहले तो भाई शिप का प्रॉब्लम आ गया, हेल्थ का प्रॉब्लम आ गया, शिप का प्रॉब्लम से तो वेट नहीं है। अरे कहाँ गया मिशन, देखो मिशन बात कर लेता हूँ है ना उसके सामने जाके मिशन। ये वही डॉक्टर है, बैटरीज डिलीवर करने थे ना मेरे को। तो हम लोग यहीं से स्टार्ट करेंगे, थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग, स्टे ट्यून फॉर मोर। मिशन मोड एक बार चेक कर लेता हूँ, पायरेसीन इतना 8000, स्मगल सेंटियंट एआई एडप्टर्स टू वाइली अल्फा। अच्छा ये सब मिशन मैं एक्सेप्ट कर लेता हूँ, ठीक है। सारे मिशन एक्सेप्ट कर लिए, ये तीन तो हो जाएगा, ये वाला मैं कार्गो स्पेस में कुछ दिखा रहा है, चलो कोई नहीं। हम लोग स्टार्ट करेंगे यहाँ से, देखते हैं फिर कहाँ ले जाती है हम लोग वो स्टोरी। चलो गाइस बाय, थैंक यू गाइस, टेक केयर, बाय, सी यू सून अगेन विद आरडीआर 2, बाय गाइस।